तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं स्वागत करता हूँ गाइज आपके यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एक्सपेंड नॉलेज। दोस्तों बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट के बारे में। आज भाई आपको थोड़ी टाइपिंग के बारे में थोड़ी नॉलेज देना चाहता हूँ मैं। और गाइज मैं उम्मीद करूँगा भाई आपको हमारा वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो गाइज सबसे पहले बात करते हैं हम। मुझे एक बहुत सारा डाउट था आप सबका कि सर सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में सर हमसे वहाँ पे बैक स्पेस हमें होता है फिर नहीं होता है, सर हमें वहाँ पे यूज करने दिया जाता है फिर नहीं किया जाता, ठीक है। तो गाइज देखिए, आप दोस्तों किसी भी पैरामिलिट्री फोर्स का भाई आप टाइपिंग टेस्ट देते हो गाइज, आपको वहां पे बैक स्पेस नहीं मिलता है। क्या सुना आपने। आप दोस्तों किसी फील्ड में भाई, अगर आप डिफेंस में भाई टाइपिंग देने जा रहे हो, पैरामिलिट्री फोर्स में भाई सीआईएसएफ बीएसएफ या फिर अदर किसी भी भाई फोर्स में जा रहे हो भाई आप टाइपिंग टेस्ट देने, आपको गाइज वहां पे बैक स्पेस नहीं मिलता है, ठीक है। आपने गाइज जो लिख दिया सो लिख दिया, आप वहां पे दोस्तों बैक नहीं कर सकते। इस बात पे गाइज ध्यान दीजिएगा। जब दोस्तों आप स्पेस पे क्लिक कर देते हो भाई तब बैक नहीं कर सकते गाइज। स्पेस पे क्लिक करने से पहले पहले आप बैक कर सकते हो, ये बात ध्यान दीजिएगा। लेकिन गाइज जो एसएससी होती है भाई, वहां पे आप चाहे भाई कितना भी कुछ लिख दो, आप भाई उस सबको इरेज करके दोबारा लिख सकते हो एसएससी में ओनली। लेकिन भाई पैरामिलिट्री फोर्सेज में आपका भाई बैक स्पेस काम नहीं करता। वहां पे आपने जो लिख दिया सो लिख दिया। अब गाइस बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग। भाई आपको टाइपिंग टेस्ट स्पीड कैसे इंक्रीज करनी है, भाई स्पीड आपकी जो मतलब टाइपिंग टेस्ट की जो स्पीड है भाई आपकी इंक्रीज कैसे होएगी, इस बात पे गाइस थोड़ा ध्यान देते हैं। मैं थोड़ा कैमरा भाई नीचे कर देता हूँ, एक सेकंड थोड़ा वेट कीजिए भाई। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ भाई आपको पूरा दिख रहा होगा, ठीक है। गाइस देखिए, जब भाई आप टाइपिंग टेस्ट कर रहे हो भाई, आप एकदम बिल्कुल मतलब कि ये होना चाहिए, आप ऐसे गिरे हुए नहीं होने चाहिए क्योंकि बोर्ड या लैपटॉप के ऊपर। आपका भाई बिल्कुल जो आपका भाई जो आपकी रीढ़ की हड्डी एकदम सही होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए। इस बात पे ध्यान दीजिएगा, मेन फोकस आपका ये होना चाहिए, ठीक है। सेकंड बात ये कि भाई जब आप टाइपिंग टेस्ट कर रहे हो, आपका जो कीबोर्ड है भाई, कीबोर्ड जैसे कि मेरा कीबोर्ड है, आप देख पा रहे हो, आपकी जो गाइस हथेलियां हैं वो नीचे ऐसे नहीं गिरी हुई होनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जो बिल्कुल कीबोर्ड के ऊपर ऐसे मतलब हथेलियों को बिल्कुल रख लेते हैं। ऐसा भाई टाइपिंग आपको नहीं करनी है गाइस। टाइपिंग स्पीड आपकी इंक्रीज हो जाएगी, आप भाई टाइपिंग स्पीड आराम से कर पाओगे। लेकिन दोस्तों क्या प्रॉब्लम होगी भाई, आपकी जो टाइपिंग स्पीड वो ज्यादा इंक्रीज नहीं हो पाएगी अगर आप हथेलियों को ऐसे कीबोर्ड के ऊपर डालोगे तो ज्यादा टाइपिंग स्पीड आपकी इंक्रीज नहीं हो पाएगी। अगर आप दोस्तों हथेलियों को ऊपर करके टाइपिंग करोगे, ऐसे करोगे भाई, तो आपकी टाइपिंग स्पीड 50 प्लस भी जा सकती है या फिर 70 80 90 तक पहुंच सकती है आराम से, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इस बात पे ध्यान दीजिएगा गाइज। आपको टाइपिंग स्पीड भाई आप कर रहे हो, आप नोटपैड में वर्ड पैड में कर सकते हो, ठीक है, एमएस वर्ड में कर सकते हो या फिर नोटपैड में कर सकते हो। आपको भाई पेज लेना है, आप गाइज उस पेज में से टाइपिंग आराम से कर सकते हो। तो भाई मैं आपको टाइपिंग करके थोड़ी दिखा देता हूँ, आपको भाई फिर पूरा मालूम पड़ेगा टाइपिंग आखिर किस प्रकार से करनी होती है आपको, ठीक है। तो गाइज मैं टाइपिंग कर रहा हूँ, ठीक है। आई एम हैप्पी टू बी हेयर टूडे एट द इनॉग्रेशन ऑफ द orientation program for the newly elected members of the Meghalaya Legislative Assembly being originated by the Bureau of Parliamentary Studios and the training। जो है आप देख पा रहे हो दोस्तों, मैं टाइपिंग स्पीड कितनी अच्छे से कर पा रहा हूँ गाइज। आप भी ऐसे टाइपिंग स्पीड अपनी बढ़ा सकते हो, टाइपिंग स्पीड ऐसे कर सकते हो गाइज। मेन फोकस आपका होना चाहिए, आपका भाई बिल्कुल सामने होना चाहिए, आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए। आपको भाई जब टाइपिंग आप कर रहे हो गाइज, आपकी जो जब भाई आपकी हथेलियां हैं भाई वो ऊपर होनी चाहिए गाइज। इस बात पे ध्यान दीजिएगा, आपकी जो टाइपिंग स्पीड है दोस्तों बहुत ही जल्दी इंक्रीज हो जाएगी भाई, इस बात पे आप ध्यान दीजिएगा। लेकिन जो अभ्यर्थी ऐसे हैं कि अपने जो हथेलियों को भाई बिल्कुल कीबोर्ड के ऊपर डाल लेते हैं भाई, ऐसे अपनी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज नहीं होगी, ठीक है। तो भाई आपको हमारा वीडियो कैसा लगा